ओम। आज का हमारा वीडियो उन लोगों के लिए जिनकी हिचकी शुरू हो जाती हैं और बंद ही नहीं होती। एक घरेलू उपाय, 2 इलायची और 3 लौंग पानी में डाल के खूब उबालें, जैसे चाय उबालते हैं, और उन्हें पिला दें। हिचकियों में तुरंत आराम आएगा। और किसी कारणवश आराम नहीं मिलता है तो इसी फार्मूले को 3 या 4 बार भी रिपीट कर सकते हैं, आपको तुरंत आराम होगा।